हेलो फ्रेंड, नमस्ते। बोजुतुलमोन। अभी कनाडा में सुबह के 9 बजे है और चिड़िया आकर के खाना मांग रही है। और ये आवाज़ पहचान रहे होंगे दोस्तों, जब आप इंडिया में कार को स्टार्ट करते हो, आगे या पीछे करते हो पार्किंग में, तो ये आवाज़ आती है। ये ओरिजिनल एक कैनेडियन चिड़िया है, उसकी आवाज़ है। कार्डिनल बोलते हैं इस चिड़िया को। ओरिजिनल आवाज़ सुनिए दोस्तों। मेरे बैकयार्ड में, मेरे पेड़ में चिड़िया दिन भर चिल्लाते रहती है इसी तरह से। आज आप ओरिजिनल साउंड सुनिए दोस्तों। ये देखिए।